एक बस चालक की नियुक्ति करने से पहले उससे कहा गया, यदि रेलवे फाटक के बीच तुम्हारी बस के ब्रेक फेल हो जाए तो क्या करोगे? चालक बोला, फौरन अपने लड़के को बुलाऊंगा। सवाल पूछने वाला, क्यों? तुम्हारा लड़का मैकेनिक है? चालक बोला, नहीं, उसे भयानक दुर्घटना देखने का शौक है। एक दोस्त की शादी में पंडित जी ने बोला, पूजा की थाली ले आओ। तब पप्पू थाली ले आया। पीछे से पूजा भागती हुई आई और बोली, खाना तो खाने दे कमीने। आज बाइक में पेट्रोल डलवाने गया। वहाँ देखा कि लोग अपनी बीवी को पेट्रोल पंप के बाहर मोटरसाइकिल से उतार देते हैं। मैं सोचने लगा कि ऐसा क्यों? फिर मेरी नज़र वहाँ लगे बोर्ड पे पड़ी और मैं बहुत हंसा। लिखा था, आग लगाने वाली चीज़ें दूर रखें। लड़का शादी के लिए लड़की देखने गया। उनको बात करने के लिए अकेले बैठा दिया गया। लड़की डरते डरते, भैया आप कितने भाई बहन हो? लड़का, अभी तक 3 थे, अब 4 हो गए। भारतीय लाठी सब पर भारी। दोस्तों, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे ही फर्राटेदार चुटकुले आपको सुनने को मिलते रहेंगे।